नमस्ते प्यारे बच्चों, आज हम सीखेंगे 20 कंस्ट्रक्शन व्हीकल के नाम हिंदी और इंग्लिश में। तो चलो शुरू करते हैं। अब ये देखो प्यारे बच्चों, यह है एक्सकेवेटर, जिसे हम हिंदी में खुदाई मशीन कहते हैं, जो मिट्टी खोदने का काम करती है। अब ये देखो प्यारे बच्चों, यह है बुलडोजर, जिसे हम हिंदी में बुलडोजर कहते हैं, जो जमीन को समतल करता है। अब ये देखो प्यारे बच्चों, यह है बैकहो लोडर, जिसे हम हिंदी में बैकहो लोडर कहते हैं, जो खोदने और उठाने दोनों काम करता है। अब ये देखो प्यारे बच्चों, यह है डंप ट्रक, जिसे हम हिंदी में डंप ट्रक कहते हैं, जो मिट्टी और रेत ढोता है। अब ये देखो प्यारे बच्चों, यह है क्रेन, जिसे हम हिंदी में क्रेन कहते हैं, जो भारी सामान उठाती है। अब ये देखो प्यारे बच्चों, यह है रोड रोलर, जिसे हम हिंदी में सड़क रोलर कहते हैं, जो सड़क को दबाकर समतल करता है। अब ये देखो प्यारे बच्चों, यह है ग्रेडर, जिसे हम हिंदी में ग्रेडर कहते हैं, जो सड़क को बराबर करता है। अब ये देखो प्यारे बच्चों, यह है स्किड स्टीयर लोडर, जिसे हम हिंदी में स्किड स्टीयर लोडर कहते हैं, जो छोटी जगह में काम करता है। अब ये देखो प्यारे बच्चों, यह है कंक्रीट मिक्सर, जिसे हम हिंदी में कंक्रीट मिक्सर कहते हैं, जो सीमेंट मिलाता है। अब ये देखो प्यारे बच्चों, यह है एस्फाल्ट पेवर, जिसे हम हिंदी में डामर बिछाने वाली मशीन कहते हैं, जो सड़क बनाती है। अब ये देखो प्यारे बच्चों, यह है व्हील लोडर, जिसे हम हिंदी में व्हील लोडर कहते हैं, जो भारी सामान उठाता है। अब ये देखो प्यारे बच्चों, यह है टावर क्रेन, जिसे हम हिंदी में टावर क्रेन कहते हैं, जो ऊंची इमारत बनाने में मदद करती है। अब ये देखो प्यारे बच्चों, यह है फोर्कलिफ्ट, जिसे हम हिंदी में फोर्कलिफ्ट कहते हैं, जो सामान उठाकर इधर-उधर रखता है। अब ये देखो प्यारे बच्चों, यह है पाइल ड्राइवर, जिसे हम हिंदी में पाइल ड्राइवर कहते हैं, जो जमीन में खंभे गाड़ता है। अब ये देखो प्यारे बच्चों, यह है ड्रैग लाइन एक्सकेवेटर, जिसे हम हिंदी में ड्रैग लाइन खुदाई मशीन कहते हैं, जो गहरी खुदाई करती है। अब ये देखो प्यारे बच्चों, यह है मोबाइल क्रेन, जिसे हम हिंदी में मोबाइल क्रेन कहते हैं, जो चलकर भारी सामान उठाती है। अब ये देखो प्यारे बच्चों, यह है वाटर टैंकर, जिसे हम हिंदी में पानी का टैंकर कहते हैं, जो पानी सप्लाई करता है।